अपोलो 10 ने लूनर ऑर्बिट में एंटर किया। मून के पिछले वाले हिस्से से गुजरते हुए एस्ट्रोनॉट्स का अर्थ से कांटेक्ट पूरी तरह से टूट गया। अर्थ से हज़ारों किलोमीटर दूर मून पर एस्ट्रोनॉट्स को कुछ अजीब सी आवाज़ें सुनाई दी और एक अनआइडेंटिफाइड रेडियो सिग्नल मिला। मिशन के अर्थ पर वापस आने पर सारी रिकॉर्डिंग्स क्लासिफाइड कर दी गईं। उन टेप से ये पता लगा कि एस्ट्रोनॉट एक ऐसे फेनोमेनन के बारे में बात कर रहे थे जिसके बारे में उन्होंने मिशन कंट्रोल को नहीं बताया था। सो गाइस, आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं नासा के अनएक्सप्लेन्ड फाइल्स के बारे में। सो वेलकम एवरीवन टू नॉलेज प्लस। नासा का मिशन है आउटर स्पेस को एक्सप्लोर करना, जिसके लिए नासा अपने साइंटिस्ट को स्पेस में और स्पेसक्राफ्ट्स को स्पेस से भी बाहर भेजती है। स्पेस एक्सप्लोरेशन अंधेरे में माचिस जलाने जैसा है, जहाँ कुछ पता नहीं होता कि वहाँ पर क्या है। वहाँ कुछ भी हो सकता है। नासा के मिशंस ने हैरान कर देने वाली बातें उजागर की हैं, जो अच्छे से अच्छे साइंटिस्ट को कंफ्यूज कर रही हैं। मई 18, 1969 अपोलो 10 केनेडी स्पेस सेंटर से लॉन्च करने की तैयारी में था। अपोलो 10 दरअसल अपोलो 11 की लूनर लैंडिंग की रिहर्सल थी। ये इस वक्त का सबसे कॉम्प्लिकेटेड मिशन था। अर्थ से दूर स्पेस में मून के पीछे रहने पर लगभग 1 घंटे तक स्पेसक्राफ्ट का रेडियो कांटेक्ट टूट जाता है। इस टाइम में नासा के एस्ट्रोनॉट्स को खुद से ही सारे डिसीजंस लेने होते हैं। अर्थ पर सबको अपोलो 10 का ये मिशन सक्सेसफुल लग रहा था और सब कुछ स्मूथली चल रहा था। लेकिन प्रॉब्लम तो अब सामने आती है जब अबाउट 4 डेकेड्स बाद पुरानी रिकॉर्डिंग से मून के पीछे हुई अजीब घटना का पता चलता है। दरअसल जब एस्ट्रोनॉट्स अर्थ पर लौटे तो नासा ने इन टेप रिकॉर्डिंग्स को बिना कुछ कमेंट लिखे आर्काइव में रख दिया। इन रिकॉर्डिंग्स को ढूंढना ऑलमोस्ट नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। इससे सामने आने में बहुत से साल लग गए, लेकिन जो सामने आया वो बहुत हैरान कर देने वाली रिकॉर्डिंग्स थी, जिसके बारे में शायद सिर्फ एस्ट्रोनॉट्स को ही जानकारी थी। इन टेप्स में अजीब सी आवाज़ें थीं जो किसी दूसरी दुनिया या फिर हायर डायमेंशन से आने वाली म्यूज़िक लग रही थी। Sounds like, outer space type music. Boy, that sure is weird music. ये इम्पॉसिबल था क्योंकि स्पेस में कोई भी साउंड ट्रैवल नहीं कर सकता। इन साउंड्स को सुनने के बाद सब कंफ्यूजन में आ गए और इसने नासा के एस्ट्रोनॉट्स को भी परेशान कर दिया। ये आवाज़ें अर्थ से नहीं आ सकती थीं क्योंकि अपोलो 10 मून के पीछे के हिस्से में था, जहां अर्थ से कोई भी कांटेक्ट नहीं हो सकता। हो सकता है ये कोई हायर डायमेंशन हो जिसे हम सब देख नहीं सकते, या फिर स्पेसक्राफ्ट में कोई टेक्निकल डिस्टर्बेंस हो, या फिर क्या ये कोई एलियन सिग्नल था। 1 घंटे बाद ये आवाज़ें आनी बंद हो गई और स्पेसक्राफ्ट वापस अर्थ के कांटेक्ट में आ गया। अपोलो 10 की ये आवाज़ें कई डेकेड्स तक एक मिस्ट्री बनी रहीं, पर हाल ही में एक स्पेस प्रोब ने सैटर्न से सिमिलर साउंड्स पिकअप किए और इनमें से कुछ साउंड्स तो बहुत स्ट्रेंज हैं, जो कि अजीब एलियन स्पीच जैसे लगते हैं, लेकिन इन आवाज़ों का साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन है। दरअसल ये साउंड सैटर्न के एनवायरनमेंट में घूम रहे चार्ज्ड पार्टिकल्स की वजह से पैदा होते हैं। लेकिन मून पर जो साउंड्स सुनाई दिया था वो कोई मैग्नेटिक फील्ड की वजह से नहीं हो सकता, क्योंकि वहाँ कोई एटमॉस्फेयर और मैग्नेटिक फील्ड नहीं है। आज तक कोई भी इन मिस्टीरियस साउंड्स के पीछे का रीज़न नहीं जानता। क्या ये कोई एलियन सिग्नल था या फिर टेक्निकल इशू? आज तक कोई भी इन आवाज़ों का रीज़न नहीं जान पाया है। आप क्या सोचते हैं? हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।